हेलो नमस्कार। आज मैं आप लोगों के सामने लाइक इंस्टाग्राम फेमस, बोल सकते हैं सोशल मीडिया फेमस डुलेगना कॉफ़ी लेके आया हूँ। बट मैं यहाँ पे आया हूँ तो कुछ इंटरेस्टिंग होगा, थोड़ा सा नया ही होगा। ऐसा नहीं कि मैं कॉमन डुलेगना कॉफ़ी लेके आपके सामने यहाँ पे आ गया हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं डुलेगना कॉफ़ी है क्या। डुलेगना कॉफ़ी बेसिकली जो कोविड चल रहा है, कोविड-19, इन बीच में जब लॉकडाउन हुआ तो लोग एक कॉफ़ी फेमस हुआ, बेसिकली अभी जस्ट फेमस हुआ है। डुलेगना बेसिकली साउथ कोरिया में जो हनीकॉम केक होता है, बेसिकली पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में जो हनीकॉम केक होता है, उस हनीकॉम केक को साउथ कोरिया में डुलेगना बोलते हैं। ओके, जो डुलेगना कॉफ़ी है कोई नया इन्वेंशन नहीं है, ओल्ड ही कॉफ़ी है जो हम इंडिया में बहुत दिनों से बनाते आ रहे हैं। लाइक विप कॉफ़ी इसको बोलते हैं, फ्लफी कॉफ़ी बोलते हैं इसको। इसी कॉफ़ी को एक साउथ कोरिया के एक एक्टर ने अपने वे में प्रेजेंट किया, एंड उसको क्योंकि वो फ्लफी होता है, जो हनीकॉम केक होते हैं फ्लफी होते हैं, स्पंजी होते हैं, तो उसने उसको जो नाम दिया डुलेगना दे दिया। ओके, तो फेमस हो गया है। मैं यहाँ पे लाइक हम लोग क्या करेंगे कि डिफरेंट वर्जन ऑफ डुलेगना कॉफ़ी बनाएंगे। तो आइए देखते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं डुलेगना कॉफ़ी के। ओके, तो सबसे पहले हमारा लाइक इक्वल अमाउंट ऑफ यू कैन से शुगर, इंस्टेंट कॉफ़ी एंड वार्म वाटर इक्वल रहना चाहिए, बराबर। एक बेसिक डुलेगना कॉफ़ी के लिए है, और मिल्क। इसके बाद हम क्या कर रहे हैं, वेरिएशन कर रहे हैं। हम वेरिएशन में कोको पाउडर यूज़ कर रहे हैं, चॉकलेट यूज़ कर लेंगे, गार्निशेस के लिए चोको चिप्स यूज़ कर लेंगे, एंड पीनट बटर यूज़ कर रहे हैं, सम कुकीज़ यूज़ कर रहे हैं। आप ओरियो यूज़ कर सकते हैं, आप किटकैट यूज़ कर सकते हैं, न्यूटेला यूज़ कर सकते हैं, इवन यू कैन यूज़ आयरिश कॉफ़ी आल्सो यूज़ कर सकते हैं। मतलब आप डिफरेंट वेरिएशन यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं केवल एक वही वेरिएशन है। सो यहाँ पे मैं आपको कुछ वेरिएशंस दिखाऊंगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। इंस्टेंट कॉफ़ी डाल दिया, शुगर, तीनों इक्वल अमाउंट होना चाहिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद इसको मिक्स कर देंगे। 10 से 15 मिनट लगते हैं टाइम। आपके पास मशीन है तो आप मशीन यूज़ कर सकते हैं, बीटिंग मशीन, अदरवाइज आप इससे भी बना सकते हैं। तो थोड़ा सा इसमें आपको मसल्स होने चाहिए इसको विप करने के लिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसको कितना फ्लफी हो गया है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जितना ज़्यादा फ्लफी होगा उतना अच्छा मिल्क के ऊपर फ्लोट करेगा। कम फ्लफी होगा ये मिल्क में अंदर बैठ जाएगा। तो आपके जो हम बेसिकली इसका मेन जो पर्पज है कि मिल्क के ऊपर आना चाहिए, नहीं आएगा, आ पाएगा। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा फ्लफी बनाएंगे। देखिए रेडी हो चुका है, और हम क्या करेंगे, ये बेसिक बन चुका है आपका डुलेगना कॉफ़ी का जो बेसिक हो गया, बन चुका है। अब हम इसके डिफरेंट 5 से 6 टाइप्स के बनाएंगे, ठीक है। जो भी बना सकते हैं, जितने भी हमारे पास इंग्रेडिएंट्स हैं, मैंने आपको बताया कितने वर्जन हो सकते हैं, ठीक है। चलते हैं। तो जो सबसे पहला हम कर रहे हैं, इसमें क्या करते हैं, 1 टीस्पून पीनट बटर, ठीक है। हम बेसिकली 1 टीस्पून पीनट बटर, जो बेसिकली हमारा जो मेन मोटिव है वो क्या है, एक ग्लास के लिए, ठीक है। दूसरा क्या है हमारे पास, कोको पाउडर, ठीक है। ये 2 चीज़ें हो गई। और एक हमारे पास और क्या है, कैरामल, ठीक है। तो हमारे पास बेसिक ये 3 थिंग्स हो गई, पीनट बटर, कोको पाउडर, कैरामल। एंड हम यूज़ कर सकते हैं अपने बिस्किट्स भी यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट यूज़ कर सकते हैं। ओरियो यूज़ कर सकते हो आप, किटकैट यूज़ कर सकते हो आप, एंड बहुत चीज़ें हैं। इवन एल्कोहलिक आप बना सकते हो, इसको बेली से बना सकते हो, ठीक है। विस्की से यूज़ कर सकते हो। यू कैन पेयर एनीथिंग बिकॉज इट्स कॉफ़ी, यू कैन पेयर। ओके, सो देखते हैं।
इसमें क्या करेंगे, ये बहुत क्या है, इसकी कंसिस्टेंसी बहुत टाइट है, तो इसमें हम क्या करेंगे, हल्का सा मिल्क पहले मिला लेंगे, ठीक है। मिल्क मिला के क्या करेंगे, आप देख सकते हैं, इसको प्रॉपर स्मूथ बना लेंगे, ठीक है। मिल्क से स्मूथ बना लेंगे इसको। अब प्रॉपर स्मूथ हो गया। अब इसमें क्या होगा, अब इसमें मैं जो कॉफ़ी का डोलेना कॉफ़ी का जो बेस है आराम से इजीली मिक्स हो जाएगा, ठीक है। हम उसको यूज़ कर सकते हैं। इसका मिक्स कर दिया हमने। हमारा जो कोको पाउडर था, कोको पाउडर मिक्स कर दिया इसमें जेंटल हैंड से, ठीक है। देखेंगे कि कितना प्यार से मिक्स करेंगे कि उसका जो फ्रोथीनेस है बेकार ना हो, ठीक है। एक कैरामल हो गया, ठीक है। तो हम 3 चीज़ मिक्स करनी है। अब चलते हैं प्लेटिंग की तरफ, ओके। तो ये रहा हमारा नॉर्मल डोलेनो कॉफ़ी। This is chocolate, you can say cocoa. This is peanut butter. पीनट बटर, ओके। हमने कैरामल मिक्स कर लिया है, बट फिर भी हल्का सा ऊपर से डालने के लिए क्या करेंगे हम, ठीक है, ओके। दिस इज व्हाट, दिस इज कैरामल। So here we are, okay. So we have made 4 different type of Lugna coffee. This one, as you can see, this normal one, normal basic Lugna coffee. This is cocoa or like chocolate Lugna coffee, you can say. This is peanut butter Lugna coffee. This is caramel base. You can make another also, like as I said earlier. You can make from cookies, like I have cookies and all. You can make from Oreo. You can make from like even you can use alcohol also. So it's up to you what you want to, but you have to take care of like it have to be paired nicely, okay. So बस आज मेरी तरफ से यही था। अपने घरों में ट्राई कीजिए, लेट अस नो लाइक कि कैसा बन रहा है आपका, ठीक है। अच्छा बन जाए तो थोड़ा सा मुझे ही बता दीजिएगा, ठीक। ओके, हैप्पी कुकिंग, थैंक यू।